क्या आपको बार बार जुकाम, खांसी, छींक या नज़ला की समस्या रहती है? ऐसे में हमदर्द हब ए नज़ला एक प्रसिद्ध यूनानी दवा है। इसके लेबल के अनुसार यह सर्दी, खांसी, दिमाग और नसों की कमजोरी जैसी समस्याओं में उपयोग की जाती है। इसकी सामान्य खुराक वयस्कों के लिए 2 गोलियां दिन में 2 बार गुनगुने पानी के साथ बताई गई है। लेकिन ध्यान रखें, इसे केवल चिकित्सकीय सलाह के अनुसार ही लें। गर्भवती महिलाओं, स्तनपान कराने वाली माताओं और गंभीर बीमारी से पीड़ित मरीज बिना डॉक्टर की सलाह के इसका सेवन न करें। ऐसी ही सही और भरोसेमंद मेडिकल जानकारी के लिए डॉक्टर मुख्तार मेडिकल चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाएं।